ये बड़ा कबूतर रेल की पटरी पर आम का पेड़ लगाता है और उसे रोज पानी देता है। देखते ही देखते आम का पेड़ बड़ा हो जाता है और उसमें बहुत सारे आम लग जाते हैं। कबूतर बहुत खुश होता है, लेकिन एक दिन उसी पटरी पर ट्रेन आ जाती है। कबूतर पेड़ को बचाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन पेड़ टूट जाता है। कबूतर नाराज हो जाता है, लेकिन कुछ दिनों बाद उसी पेड़ से एक छोटा पेड़ निकल आता है। लेकिन कबूतर फिर भी रोने लगता है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।